35 टुकड़ों को, ज्यादा से ज्यादा 7-8 टुकड़े हो सकते हैं शरीर के, 35 टुकड़े उसने फ्रिज में रखा है। दूसरा व्यक्ति, दूसरे धर्म का व्यक्ति अगर तेल के कनिस्तर में हाथ बोरकर तिल के बोरी में हाथ डाल दे, और जितना तिल हाथ में लग जाए उतने बार भी वो अपने बाप की सौगंध खाए, तब भी तुम एक तिल बराबर उस पर भरोसा मत करना, मत करना, मत करना। उस घर में भी एक फ्रिज था। फ्रिज में पीने का पानी और दूध के साथ लास्ट के टुकड़े रखे।